अंकल ने अपने कुत्ते की पूंछ सीधी करने के लिए उसके पूंछ में रस्सी बांध देते हैं, लेकिन कुछ देर बाद थोड़ी सी भी जांग लगाता है तो वो रस्सी टूट जाती है। लेकिन वो हार नहीं मानते, वो जल लेके आते हैं जो बार में लगाया जाता है खड़ा होने के लिए, तो उसके पूंछ में लगाते हैं। थोड़ी देर बाद फिर उसका पूंछ कुत्ते का उसी हो जाता है, तो वो लेके आते हैं सिलमेट, फेविकोल और एक ढांचा बनाते हैं, उसमें भरकर उसकी पूंछ को कर देते हैं। लेकिन कुछ देर बाद जब ढांचा निकालते हैं तो उसका पूंछ फिर से टेढ़ी हो जाती है। कहा है ना भाई कि कुत्ते की पूंछ कभी सीधी नहीं होती। आपका डॉगी का क्या नाम है, कमेंट में जरूर लिख देना।